भीचन जी का बेटा हरप्रीत ये हमारे मंदिर के सदस्य है हर साल इनका बेटा हरदास से गंगाजल लेकर आता है तो भोलेनाथ की पूजा अर्चना की गई पूजा विधि वत रूप से जो है जल अभिषेक आर जदे दिन शिवरात्रि के दिन जल अभिषेक करता है हरप्रीत बेटा जेड़ा को गंगाजल लेके गंगा जी तो आ रहे थे जल लेके आए हैं तो सू बड़ा उत्साह होंज सा मंदिर के बीच ओले शिव जी के उत्ते आके जल का अभिषेक होएगा तो पूजा अर्चना टीम के मैंबर हैं जो हर साल एक, एक नेक काम करते हैं पूरा सावन का जो आधा महीना निकल गया हम उस महीने से इनका इंतज़ार करके बेटा भेजा हुआ था का लगी है सारी माताएँ मुझे 80 प्लस जो भी हैं ਔਰ ਉਹ ਸਭੀ ਮਾਤਾਏ ਹਰ ਸਤਸੰਗ ਕੋ ਅਟੈਂਡ ਕਰਦੀਆਂ ਜਪ ਸਟਡੀ ਉਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਨੇ ਹੁਣੇ 5.5 ਬੈਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲਗਵਾ ਕੇ ਦੱਤੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸਪਾਉਸ ਜਾਣਾ ਤਾਂ 100% ਵੀਜ਼ਾ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਪ ਸਟਡੀ ਦੇ ਕੋਲੇ ਅੱਜ ਹੀ ਆਓ बोले की जय शिशम की जय आज हमारे मंदिर में हर साल की तरह शर्मा परिवार मैडम परमजीत का बेटा हरप्रीत और बलबीर चंद जी का बेटा हरप्रीत ये हमारे मंदिर के सदस्य है हर साल इनका बेटा हरिद्वार से गंगा जल लेकर आता है सावन के महीने में और भोलेनाथ का जल अभिषेक किया जाता है आज उसी वृक्ष में इस परिवार ने यहाँ एक बहुत बढ़िया प्रोग्राम रखा जो सब लोगों ने आपने भी देखा कि भोलेनाथ की पूजा अर्चना की गई उनका विधिवत रूप से जो है जलाभिषेक किया गया और उनके गुणगान गाए गए सभी भगत जनों ने मिलकर भगवान से प्रार्थना की इस सदा खुशहाली का आलम सभी सदस्य मेंबरों के ऊपर बना रहे और समाज के ऊपर बना रहे आज इस पर्व पे महाशिवरात्रि के पर्व पे मैं अपने सारे समाज को ब्राह्मण समाज की तरफ से बधाई देता हूँ और आशा करता हूँ कि भगवान शिव के बताए हुए रास्ते पे इंसान को चलना चाहिए आराधना करनी चाहिए और भगवान को पाना चाहिए सच्चे मन से जो भी हमारे भगवानों से आज तक किसी ने मांगा है वो उन्होंने पाया है ये परिवार जो शर्मा परिवार जन्म विषय लेकर आया हरप्रीत जी ये उसके गवाह है चश्म जी के भगवान सबकी सुनते हैं सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं और मैं भी इसी उपलक्ष्य में खुशी का इजहार करते हुए इस परिवार को बधाई देता हूँ इसी तरह ये हमारे मंदिर में भगवान भोले का हर साल जलभसीप होता रहे और परिवार के ऊपर भगवान भोले का पूरा आशीर्वाद बना रहे और इसी साथ हमारे जो जन हैं उनके ऊपर भी भगवान भोले का आशीर्वाद बना रहे इन्हीं शब्दों के साथ मैं सबको फिर दोबारा इस पावन मौके पर शिवरात्रि के मौके पर बधाई देता हूँ ऋषि जी मैं खुद इस चीज़ का गवाह हूँ मुझे नहीं पता जब लोगों ने मुझे ज़बरदस्ती इस सभा का प्रधान बनाया तब मैं नौकरी में था तो हमने यहाँ भी ग्रुप बहुत था पर काम चलता रहा दोबारा फिर मुझे रिटायरमेंट के बाद सतारह दो हजार सतारह में इसका सेवा करने का मौका मिला और पता नहीं मेरे मन में ये ठान थी कि ये जो टूटा हुआ मंदिर है ये बड़े भव्य मंदिर बनना चाहिए ब्राह्मण समाज का नाम होना चाहिए हिंदुओं का नाम होना चाहिए हम बात तो करते हैं बहुत बड़ी पर काम करने के लिए हम सबसे पीछे भाग जाते हैं भगवान की इतनी कृपा आज देख रहे हो कि इस इंडस्ट्री एरिए में जहाँ लोग भी नहीं जाते, उस जगह पे भगवान बोले ने भगवान परशुराम जी ने सभी भगवानों ने शनिदेव महाराज ने हमारे ऊपर कितनी कृपा की कि मैं आज तक अनथक काम कर रहा हूँ जिसका नतीजा जो आपने बताया कि लोग चार कदम चल कर थक जाते हैं वो मन के मैले होते हैं मन के साफ नहीं होते जिनका मन सच्चा होता है जिनका देय होता है जिनका दृढ़ विश्वास होता है वो हमेशा ही हर काम में कामयाबी पाते हैं चाहे कोई भी हो चाहे वो दुकानदार हो चाहे वो बिजनेस मैन हो चाहे नौकरी में व्यापार में हो चाहे यह सेवा भाव में लगा हुआ हो भगवान के चरणों में तो मैं अभी भी विश्वास कर रहा हूँ मुझे यकीन नहीं था कि इतना भव्य मंदिर और इतना धर्मशाला जहाँ बीस कमरे बनकर तैयार हो गए दो मंजिला और लोग रह रहे हैं आशीर्वाद दे रहे हैं हमें अभी भी और काम करने की मेरी तमन्ना है कि मैं और काम करूँ अपनी टीम से मिलकर साथ लेकर इनको साथ चलूँ यहाँ कोई भी आदमी जो है वो निरोल कामयाब नहीं होता उसके पीछे पीछे मातृशक्ति होती है जो उसको कामयाब करती है हमारे पीछे जो हमारी महिला मंडल है उनकी अध्यक्षा है उनके साथी हैं ये मिलजुल कर सभी टीम के साथी मिलकर ये काम करते हैं आज मुझे मान प्राप्त है कि ट्राई सिटी में ये पहला धार्मिक स्थान है जहाँ लिफ्ट लगी हुई है ऐसा कोई स्थान नहीं है जहाँ लिफ्ट लगी हो बहुत बहुत जिनके गला जो है वो बहुत निकलता है ज़्यादा पैर यहाँ तो गला भी तो हमारा कुछ नहीं निकलता लेकिन हमें हम उस विश्वास से काम कर रहे हैं जिस विश्वास से हरप्रीत का परिवार जो है हर प्रीत जो बेटा है वो गंगा जल लेकर वहाँ से हरिद्वार से यहाँ आता है वो विश्वास है उसी विश्वास से हम काम कर रहे हैं उसी विश्वास से हम आगे चल रहे हैं और बढ़ते रहेंगे जब तक भगवान की हमारे ऊपर कृपा होगी देखो तो जैसे ही अस यही कहेंगे जिस तरह तो के थोड़े चैनल राही सारा साढ़ा प्रचार होंगे मंदिर का ਬਾਕੀ ਜੋ ਪਰਿਵਾਰ ਆਜ ਦੇ ਦਿਨ ਸ਼ਿਵਰਾਤਰੀ ਦੇ ਦਿਨ ਜਲਬhishek ਕਰਦਾ ਹੈ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਗੰਗਾਜਲ ਲੈ ਕੇ ਗੰਗਾਜੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਧਰ ਸਾਹਿਬ ਬਲਬੀਰ ਚੰਦ ਜੀ ਮੈਡਮ ਪਰਮਜੀਤ ਜੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਹਰ ਸਾਲ ਇਸ ਵਾਰ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਜਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਲੇ ਦੇ ਸ਼ਿਵਜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਜਲ ਦਾ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਪੂਜਾ ਅਰਚਨਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁੱਧੀ ਸ਼ਕਤੀ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰ ਜਲ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੰਦਰ ਹੈ ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਜਿ세 ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦਾ ਯੂਥ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਆ ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਸੰਸਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਸਕਾਰ ਦਿੰਦਾ ਬੱਚੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮਾਤਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸੰਸਕਾਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਯੂਥ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹੀ ਕਹਾਂਗੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਧਰਮ ਦੀ ਤਰਫ ਜਰੂਰ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਆ ਉਹ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ सबसे पहले मैं शर्मा परिवार को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ क्योंकि यही ही एक हमारे मेरी टीम के मेम्बर हैं जो हर साल एक, एक नेक काम करते हैं पूरा सावन का जो आधा महीना निकल गया हम उस महीने से इनका इंतज़ार करके बेटा भेजा हुआ था कावर लेने के लिए तो इस माता का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ क्योंकि ये ये हैं तभी परिवार है और इनके संस्कार हैं और हमें भी इनका बहुत आशीर्वाद मिलता है और इसी इनके आ, खातिर हमें भी यहाँ पर जलाभिषेक करने का मौका मिला तो मैं दिल से इनका धन्यवाद करती हूँ इस परिवार को बहुत बहुत परमात्मा तरक्की दे और इसी तरह हमें भी ये अपने साथ लगाए रखें और भोले का जो भोलेनाथ की कृपा है हमें भी मिलती रहे इनके द्वारा और मेरी टीम को जो पीछे खड़ी है सभी आप देख रहे हैं सुबह से सेवा कर रहे हैं ये भोलेनाथ के चरणों में पूरे महीने से इनको भी इंतज़ार था सावन के मास का कि कांवड़ यात्रा जो भेजी हुई है कुशलपूर्वक यहाँ पे पहुँचे और हम भोलेनाथ के चरणों में जलाभिषेक करें इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत फ़ायदा है जी बहुत सारे बुज़ुर्गें थीं जो कि ऊपर मंदिर बनने के बाद वो अपने घर में रहा करती थी क्योंकि चढ़ा नहीं जाता था हमारा सत्संग ऊपर ही फर्स्ट फ्लोर पे होता है तो जब से लिफ्ट लगी है सारी माताएं मुझे 80 प्लस जो भी हैं और वो सभी माताएं हर सत्संग को अटेंड करती हैं हाँ मैं लिफ्ट के बारे में अपनी सारी टीम का बहुत ही धन्यवाद करूंगी क्योंकि इन्होंने हम घुटनों से चढ़ नहीं सकते थे हमें थोड़ा कीर्तन से दूर रहने की आदत भी हो गई थी कि हम नहीं जा पाएंगे जब से ये लिफ्ट लगी है मुझे बहुत अच्छा लगा और हम सब जो घुटनों से चढ़ नहीं सकती थी लेडीज़ जितनी भी सिक्सटी प्लस हैं अब सब आ जाती हैं चढ़ जाती हैं और उतर जाती हैं हमें इसका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हुआ मैं अपने प्रधान का और अपनी टीम का हेमा गोरेला का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ ਜਪ ਸਟੱਡੀ ਉਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਨੇ ਹੁਣੇ 5.5 ਬੈਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਲਗਵਾ ਕੇ ਦੱਤੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸਪਾਊਸ ਜਾਣਾ ਤਾਂ 100% ਵੀਜ਼ਾ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਪ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਕੋਲੇ ਅੱਜ ਹੀ ਆਓ